नमस्कार दोस्तों, मैं डॉक्टर पी कुमार, कंसल्टेंट होम्योपैथी फिजिशियन, आपका मेरे यूट्यूब चैनल अपना होम्यो हेल्थ एंड वेलनेस क्लिनिक में बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों, अगर आपने अभी तक मेरा यूट्यूब चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लें, दोस्तों के बीच शेयर भी करें, कमेंट भी करें, लाइक भी करें, ताकि मैं आपके लिए यूं ही अच्छे अच्छे ज्ञानवर्धक वीडियो बनाता रहूं। दोस्तों, मैं आपको ये बता देना चाहता हूं, ये वीडियो मैं आपको किसी डॉक्टर बनाने के उद्देश्य से नहीं कर रहा हूं, बल्कि आपको आपके स्वास्थ्य के प्रति जागरूक करने के उद्देश्य से बना रहा हूं। अगर आप लोग में से हमारे इस वीडियो से किसी को फ़ायदा होता है, आप में जागरूकता आती है, तो वही मेरी सबसे बड़ी सफलता होगी। दोस्तों, आज मैं आपको बताने जा रहा हूं जो बहुत कॉमन समस्या है, एलर्जी की। एलर्जी एक ऐसी समस्या है जो शायद ही कोई घर ऐसा हो जो पीड़ित न हो, शायद ही कुछ लोग जो लोग हों ऐसे हों जो पीड़ित न हो, और ख़ास करके ऐसी एलर्जी जो किसी फूल को सूंघने के कारण हुआ हो, किसी डस्ट से एलर्जी के कारण हुआ हो। जैसे कि मान लीजिए घर की महिलाएं काम करती हैं, उन्होंने बिस्तर को झाड़ा पोछा, झाड़ू लगाया और उन्हें छींक आनी शुरू हो गई, तो इन्हें डस्ट से एलर्जी के कारण। और सिर्फ छींक आना तो अलग बात है, उनकी छींक इतनी आने लगती है कि उन्हें सिर दर्द देने लगता है, गले में दर्द हो जाती है, गले में खराश उत्पन्न हो जाती है। एलर्जी के कारण कई बार देखा गया है आंखों से नमकीन पानी, जो कुछ एसिडिक हो सकते हैं, कई बार जलन उत्पन्न करते हैं, लाल हो जाती है, आंखों में सूजन आ जाती है, नाकों से पानी गिरने शुरू हो जाते हैं, जो कई बार आपके नाक के बाहरी हिस्से में छिल जाते हैं, लाल हो जाते हैं पोंछते पोंछते। तो ये एक एलर्जी की ऐसी परेशानी है जो शायद ही किसी घर में न हो। दूसरी ओर आप देखिए, कई बार डस्ट से एलर्जी के कारण आपको जोर जोर से खांसी आना शुरू होता है। खांसी भी ऐसी आती है कि आप बर्दाश्त नहीं कर सकते हैं, लगातार जोर जोर से खांसी आनी शुरू हो जाती है, आपके गले में खुजली स्टार्ट हो जाती है, आपको लगता है कि कैसे भी करके हमारा ये खुजली शांत हो जाए। उस पोजीशन में आप गर्म पानी पीते हैं, कुछ और दवाई लेते हैं। दोस्तों, एलर्जी की इस समस्या को देखते हुए, परेशानी को देखते हुए, हम लोगों ने सोचा कि क्यों ना आपको आपके स्वास्थ्य के प्रति जागरूक करने के लिए एक ऐसा वीडियो बना दिया जाए जिससे कि कुछ सावधानियां बरतें आप, और सावधानी बरत के आप अपने जीवन को बहुत आसान बना सकते हैं, एलर्जी को दूर भगा सकते हैं। दोस्तों, कई लोगों को दूध पीने से भी एलर्जी होती है, कई लोगों को बैगन खाने से एलर्जी होती है, कई लोगों को मछली खाने से एलर्जी होती है, कई लोगों को चिकन खाने से एलर्जी होती है, कई लोगों को मटन खाने से एलर्जी होती है, कई लोगों को पनीर खाने से एलर्जी होती है। मैं ये नहीं कहता हूँ कि आपको खाना नहीं चाहिए, बिल्कुल खाना चाहिए, जो साथ खाने लायक भोजन है वो सभी खाने चाहिए, लेकिन उसे कुछ सिस्टम को, तरीके को चेंज करके खाना चाहिए। लेकिन अगर जिससे आपको परेशानी है तो कुछ टाइम के लिए उसे छोड़ देना ज़्यादा अच्छा होता है। मैं ये कहना चाहता हूँ कि अगर आपको बैगन से एलर्जी है तो आपको बैगन कुछ दिनों के लिए छोड़ देना चाहिए। अगर आपको सुबह उठने के साथ छींकें स्टार्ट हो जाती है, नाक बहना स्टार्ट हो जाता है, नाक से पानी गिरना स्टार्ट हो जाता है, आंखों से पानी गिरना स्टार्ट हो जाता है, परिणाम ये होता है कि आपके चेहरे में सूजन आ जाती है, आंखों में सूजन आ जाती है, आंख दर्द देने लगता है, आंख में स्वेलिंग आ जाती है। इस पोजीशन में आपको डस्ट एलर्जी से बचना चाहिए। कई लोगों को देखा गया है कि अगर किसी फूल को सूंघ लें तो भी एलर्जी हो जाती है। तो इन सब समस्याओं के समाधान के लिए सबसे पहले आप एक दिनचर्या को शामिल करें, ऐसे तरीके को शामिल करें जिससे कि आपका जीवन बहुत आसान हो जाए। कहने का मतलब, अगर आपको डस्ट से एलर्जी है तो मैं ये नहीं कहूँगा कि आप बाहर निकलना छोड़ दें, तकिए पे सोना छोड़ दें, घरों की साफ सफाई छोड़ दें, मैं ये नहीं कह सकता, लेकिन आपको एक सावधानी जरूर बरतनी चाहिए कुछ दिनों तक, जिससे कि आपको ये समस्या धीरे धीरे खत्म हो जाए और आप अपना सामान्य जीवन जी सकते हैं। और वो सावधानियां हैं
जिस चीज़ से एलर्जी है उस चीज़ के प्रति थोड़ी सी अपनी एकाग्रता को, व्यवस्था को, तरीके को सतर्कता पूर्वक करना। जैसे कि अगर मान लीजिए आपको डस्ट से एलर्जी है तो झाड़ू लगाते समय अगर संभव हो तो आप मास्क का उपयोग कर लें, जिससे कि डस्ट डायरेक्ट आपके नाक में न जाए और आप परेशानी से तुरंत बच जाए। दोस्तों, कई बार देखा गया है कि लोग जहां छींकें आना शुरू होती है, थोड़ी सी सर्दी के कारण आंख में पानी गिरना शुरू होता है, नाक में पानी गिरना शुरू होता है, केमिस्ट की दुकान से सेट्रिजिन की दवा ले लेते हैं और वो आपको ठीक नहीं करता है बल्कि आपकी बीमारी को और स्ट्रॉन्ग करता है। इससे बचने के लिए, इन सब बीमारियों से बचने के लिए, अगर आपके छींकों की प्रॉब्लम या कोई भी एलर्जी का प्रॉब्लम बिल्कुल नया एक्यूट है, तो एक्यूट कहने का मतलब 10 दिन, 15 दिन, 20 दिन, महीने दिन का है तो उसे एक्यूट कहा जाता है। उस पोजीशन में, स्थिति में जस्टिसिया ए 30 पोटेंसी की मेडिसिन आप 10 वर्ष से ऊपर हैं तो सुबह, दोपहर, शाम 4-4 बूंद डायरेक्ट अपने जीभ पर लें। कुछ दिनों तक लें, कुछ हफ्तों तक लें, 4 से 12 सप्ताह तक लें, आपकी ये समस्या लगभग खत्म हो जाएगी। साथ ही साथ इसमें सेलिसिया 6X की बायोकेमिक टैबलेट 4-4 गोली 4 बार चूसना चाहिए। दोस्तों, अगर इसी पोजीशन में आपकी बीमारी क्रॉनिक है, साल, 2 साल, 6 महीने से अधिक की पुरानी बीमारी हो चुकी है, तो मेडिसिन वही रहेगी लेकिन सिर्फ पावर बदल जाएगी। जस्टिसिया ए की 1 mg पोटेंसी की मेडिसिन आपको प्रत्येक सप्ताह में 2 बार लेना चाहिए। जैसे सोमवार को लिया, सुबह खाली पेट में 4 बूंद डायरेक्ट जीभ पर ले लेना है, फिर थर्सडे को ले लिया, सोमवार, थर्सडे, मंडे, थर्सडे को आप लेते रहें। 6 महीने, 5 महीने लें, आपकी ये समस्याएं दूर हो जाएगी सदैव के लिए और आप इससे मुक्ति पा लेंगे। दोस्तों, साथ ही साथ सेलिसिया 6X टैबलेट, बायोकेमिक टैबलेट आपके स्वास्थ्य के लिए बहुत फायदेमंद है और इन दोनों दवाओं के यूज से लंबे समय तक यूज करें, आपको पूर्ण रूप से एलर्जी से छुटकारा मिल जाएगा। दोस्तों, फिर मैं यही कहूँगा कि मैं आपको डॉक्टर नहीं बना रहा हूँ बल्कि एक सजेशन दे रहा हूँ कि आप इस दवा का इस्तेमाल कर सकते हैं इस पोजीशन में, जो चीज़ मैंने बताया है। और अगर आपको कुछ समस्या हो, कुछ समझना में सावधान परेशानी हो तो आप मुझे कॉल कर भी जानकारी ले सकते हैं, मैं निश्चित तौर पे आपकी मदद करूँगा। दोस्तों, ऑनलाइन के लिए मैंने पेड कंसल्टेंसी सिस्टम भी रखा हुआ है, जिसके लिए मेरा व्हाट्सएप नंबर पर आप मैसेज कर सकते हैं और बाकायदा अपॉइंटमेंट लेकर के आप क्लिनिक में भी मिल सकते हैं और ऑनलाइन कंसल्टेंसी भी ले सकते हैं। दोस्तों, अभी तक आपने अगर मेरा चैनल लाइक, सब्सक्राइब नहीं किया है, मैं पुनः रिक्वेस्ट करता हूं कि लाइक करें, सब्सक्राइब करें, दोस्तों के बीच में शेयर करें ताकि उन्हें भी इस तरह की जानकारी मिलता रहे। अगर उन्हें मेरी आवश्यकता हो तो वो भी कंसल्टेंसी ले सकें। धन्यवाद दोस्तों, नमस्कार।